आइबार 28 तारिख ने खुलबार के जाऊे हीराकुद गेट। महानदीर उपर मुंडनी लगातार वर्षा लगी रही जेनथि लगी हीराकुद जलभंडार जलस्तर बढ़बार ने लगी आसुथिबार बयड पानी के निष्कासन करबार लगी 28 तारिख दिन हीराकुद जलभंडार गेट खुला जिबा बोली मुख्य जंत्री सूचना देइछन जे आसंता रविवार 28 तारिख दिन सकाळ 9टा रे हमरो हीराकुद रु प्रथम बन्या जल निष्कासन करा जिवो कारण बर्तमान जलस्तर 605 फुट टपी गलानी एवं बर्तमान इनफ्लो भी 2 लाख क्यूसेक्स रही तेणु आम रूल कर्व को आखिरे रखिकी आम रविवार दिन प्रथम बन्या जल निष्कासन करूँ आ गेट संख्या बर्तमान 3 दिन रे आउ वर्षा हम कि नहीं देखिकी ताकू स्थिर करा जिवो से रविवार पूर्व स्थिर करा जिवो। जलभंडार नु पहला बयड पाइन छड़ा जिबार के निष्पत्ति नेइछन हीराकुद बंदर कर्तृपक्ष। महानदीर तल मुंड नेथिबा जिला मानकु ई नेकिना सतर्क करा जायछे।